गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। मैं इस यूट्यूब शॉर्ट्स के माध्यम से आपको बड़े ही इम्पोर्टेंट हर्बल प्लांट वासा के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। वासा, इसे सामान्य भाषा में अड़ूसा या वसाका भी बोलते हैं। इसका बोटेनिकल नाम अडेटोडा वासिका है। जनरली इसके पत्तों का जो सवरस है उसको शहद के साथ लेने से सूखी खांसी में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और इसका सामान्यतः उपयोग श्वास विकार, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा के अंदर होता है। ये काफ़ी उपयोगी हर्बल प्लांट है। सभी फ्रेंड्स, आप अपने घर में, गार्डन में इस तरह के प्लांट्स ज़रूर लगाएं। वासा।